सर्किट ए हाई सुपर हीट, इस तरह का अलार्म आता है तो पैरामीटर्स देखने होते हैं। इसमें पैरामीटर के हिसाब से हमें पता चल जाता है कि प्रॉब्लम कहाँ पे है। तो अभी जो सर्किट सी है अभी वो चल रहा है, अभी मैंने उसको रीसेट किया तो वो चलना शुरू हो गया। सर्किट सी के पैरामीटर्स देख लेते हैं। कैपेसिटी, डिस्चार्ज प्रेशर, सक्शन प्रेशर। अभी दिखने में ये सारा कुछ सही लग रहा है। करंट एससीटी है, एसएसटी है, ईएक्सवी है, ऑयल प्रेशर है और ये ऑयल लेवल दिया हुआ है उसने हाई है। ये कैपेसिटी, डिस्चार्ज प्रेशर, एसएसटी लो दिखा रहा है, एससीटी भी लो दिखा रहा है, ईएक्सवी जो है वो बढ़ रही है, उसकी जो ओपनिंग परसेंटेज है वो ज्यादा हो रही है। कैपेसिटी ज्यादा होती है तो ईएक्सवी की परसेंटेज भी ज्यादा हो रही है और सक्शन प्रेशर भी कम हो रहा है, एसएसटी भी कम हो रही है। क्या हो रहा है कि जो सिस्टम है जब लोड पे जा रहा है तो लोड पे जाते हुए गैस की क्वांटिटी है वो कम है, उसकी वजह से ये सब जो पैरामीटर्स हैं ये आउट हो रहे हैं।